let me know once you are able to see. Everyone is compatible with English, like I mean, no one should have. We can also do it in English or Marathi, but I think Hindi or Marathi, English should be fine. So my screen is visible, right? Yes, Kedar. Okay, great. So, yeah, coming before going to the AWS or anything, so I have opened Amazon shopping cart on my desktop. So before going into the cloud or anything, as many of you are coming or currently working with non-technical background, it's important for us to understand what IT does. What is the basic purpose of a software engineer? When anyone says he's a software engineer or he's a cloud engineer or he's a full stack developer or anything. So it's important for us to understand what basically this IT industry works on. What is the core of this IT industry and what are the various, how the application work for. So we will take the example of Amazon. This is basically e-commerce website. Everyone knows what we do over here. We can like purchase various items from this website. Amazon is one example. It can be anything. It can be whether Netflix, your Amazon Prime, Instagram, Facebook. The application can be anything. So let's assume that you are the consumer of this application. As a user, you are using this website, Amazon.in. Now, when we say we need to learn cloud or we need to learn software engineering, we should have an idea of the basic things which are going to happen whenever we are using this application. So as an user, when I'm logging to this website, I'm seeing the data, right? Mujhe bahut sari cheeze yahan pe dikh rahi hai, like various products that I'm able to see over here. So very first thing that should come into our mind is that any application, whether it is a Netflix, it is a Facebook, it is an Instagram, that particular application will need a storage. जैसे कि अगर हम मोबाइल फोन यूज कर रहे हैं, दैट मोबाइल फोन स्टोर्स द डेटा. ओके, एनी एप्लीकेशन और एनीथिंग ऑन द नेट, एनीथिंग ऑन द कंप्यूटर, एनीथिंग ऑन द लैपटॉप, ऑन अ मोबाइल इज रिवॉल्विंग अराउंड द डेटा. ये चीज हमेशा याद रखना. वी ऑलरेडी नो दैट विदाउट डेटा देर इज नो आई टी. ओके, विदाउट डेटा देर इज, आई मीन विदाउट इमेजेस वीडियोज देर इज नो इंस्टाग्राम, विदाउट बिग वीडियोज, विदाउट सीरीज ऑन नेटफ्लिक्स इज नथिंग बट अ डेटा, अ वीडियो. Okay, so we need to understand that storage is the very first component that we are going to deal when we talk about IT, information and technology. In IT itself, it's all about the information, and information is nothing but a data. So we will make note of first thing that whenever any engineer, any company is working in the IT, they have to and have to deal with the data. Okay, I'll just open the notepad and we'll like note down the things, and you can also parallelly do that. So the title we will give ki IT industry workflow. The very first point that we discuss is storage. Storage can be any information. For an example, images, videos, Word, PDF, etc. Kuch bhi ho sakta hai. That is the very first thing. So, hamesha yaad rakhna, whenever we are navigating any website or anything, we will see some data. For an example, Netflix or anything, it's always about the data. So, that is the first thing that we are going to consider. Hame yaad rakhenge ki storage hamesha lagta hai whenever we are dealing with the various application. That is about the storage. Now another thing is, hum is application pe, when we are apart from storage, when the data is stored, to ye data user ke paas aane ke liye there has to be some mechanism, right? Matlab agar samajh lo ki ek data maine kahin pe store kiya hai, jaise ki aapke mobile mein there are various images, okay, that you have taken. And now I want to show that data. Mujhe data dikhana hai is like to the 100 of users jo usko consume karna chahte hai, jo use like karna chahte hai, share karna chahte hai, subscribe karna chahte hai. To them
I want to share this data, and to share this data, I need to have a security or login mechanism. So second thing that we will understand is about the security. So security ka example agar hum le, jaise ki ab everyone has an Instagram ID or Instagram account, to whatever you are sharing, aapke jitne bhi post hai, aapke jitne bhi images hai, wo sabko accessible nahi hai, right? Instagram provides you a mechanism jisko hum like login bolte hai, इसी को हम आईटी के लैंग्वेज में ऑथराइजेशन बोलते हैं. जैसे कि अगर आपका नेट बैंकिंग का भी अकाउंट है, इफ यू आर यूजिंग अ नेट बैंकिंग अकाउंट एचडीएफसी और एनीथिंग, सो इट हैज सम ऑथेंटिकेशन मैकेनिज्म विद द हेल्प ऑफ विच इट आइडेंटिफाइज यू कि दिस इज सम कस्टमर, राइट? सो दैट इज द सेकेंड पिलर ऑफ द आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर, वी कैन से सिक्योरिटी. So whenever any data is being served, the very fundamental component, the first component is about storage, because without data, there is no infrastructure, there is no IT. Once we have the data, the another responsibility is of the security of that data, because we need to secure our data from unauthorized access. Otherwise, it will be a problematic situation for us. If our data is not secure, then it will be an issue. So second pillar of the any IT industry revolves around the security of that data. So that we will remember. Storage ho gaya, security ho gaya. Again, we'll go back to the Amazon site. Now, always remember, let's say I'm connected to the Wi-Fi right currently. What will happen if I disconnect this Wi-Fi and I try to open the page? Ye open hoga kya? Amazon.com ya fir anything? No. Nahi hoga, right? No. So the reason being, hum is concept ko kahenge networking. Okay? So network is a something. Not only for any website, network plays a vital role. So we will note it down. The third point over here is a network. So network hame help karta hai to communicate with the world via internet. Until and unless ये जो मेरा लैपटॉप है जिससे मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ या आपको मेरा स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ और आई एम शोइंग यू द अमेज़न वेबसाइट, अंटिल एंड अनलेस इट इज ऑन सम नेटवर्क, इट इज नॉट गोइंग टू वर्क. तो नेटवर्क इज अ थर्ड बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ द आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर. मतलब समझ लो कि आपको अभी जैसे हम बिफोर गोइंग टू द क्लाउड वी आर अंडरस्टैंडिंग कि आईटी में बेसिक चीजें क्या क्या होती है. व्हेनेवर वी टॉक्ड अबाउट एनी एप्लीकेशन या फिर जो भी मार्केट में जितनी भी आईटी इंडस्ट्रीज है, जितने भी लोग काम कर रहे हैं, दे विल बी वर्किंग इनटू समथिंग अंडर दिस. मतलब इन्हीं तीन चार फंडामेंटल ब्लॉक्स टेक्नोलॉजी के अंदर दे विल बी स्पेसिफिकली वर्किंग ऑन. सो थर्ड इंपॉर्टेंट कंपोनेंट दैट वी हैव टॉक्ड अबाउट इज अ नेटवर्क विच इनेबल्स. अगर दो मोबाइल है, इफ यू आर चैटिंग वाय व्हाट्सएप, देन इट्स इंपॉर्टेंट दैट टू पर्सन्स हु आर डूइंग चैट्स वाय व्हाट्सएप, दे आर कनेक्टेड टू सम नेटवर्क दैट वी कॉल्ड अ इंटरनेट. So this is the third building block of any IT application or infrastructure. Okay, so network ho gaya, storage ho gaya, security ho gaya. Another thing is that jab main Amazon pe ek particular let's say mujhe shoes khareedna hai, okay, I have clicked on that shoes and yahan pe mujhe option mil raha hai buy now ka ya fir add to cart ka. I clicked on a buy now. तो बाय नाउ करने के बाद साइट मुझे समझ लो कि कहीं पे लेके आया है, इट इज आस्किंग मी कार्ड डिटेल्स और एनीथिंग लाइक दैट. तो ये सारी डिटेल चीजें जब हो रही है, देन देयर इज अ सर्वर, इसको हम कहेंगे. मतलब हो क्या रहा है, समझ लो कि वी हैव अ डेटा, ठीक है? डेटा के अंदर क्या, डेटा मतलब स्टोरेज, बहुत सारी इंफॉर्मेशन थी इसमें. इसमें अगर नेटफ्लिक्स का एग्जाम्पल ले तो बहुत सारी सीरीज थी, अमेजोन का एग्जाम्पल ले तो प्रोडक्ट की इमेजेस थी, है ना? इंस्टाग्राम का एग्जाम्पल ले तो हमारी खुद की फोटोज थी दैट वी आर गोइंग टू पुट ऑन सोशल मीडिया. सो दैट वॉज अ स्टोरेज. फिर हमने बात की लॉग इन और ऑथराइजेशन के बारे में. जब मैं अमेजोन की वेबसाइट पे जब क्लिक करता हूँ तो इट नोज मी कि हु आई एम, इट शोज माई नेम कि लाइक केदार ढोके. सो बेसिकली ये चीज किससे पॉसिबल हुई, विद द हेल्प ऑफ द सिक्योरिटी लॉग इन ऑथेंटिकेशन मैकेनिज्म, जो हम यूजर नेम पासवर्ड डालते हैं. सो हमने डेटा को सिक्योर किया. तीसरी चीज वी टॉक्ड अबाउट इज अ नेटवर्क. नेटवर्क इज एनीथिंग दैट इनेबल्स टू सिस्टम टू कम्युनिकेट विद ईच अदर, दैट इज अ नेटवर्क. नाउ हम आए, मैंने आपको दिखाया कि एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट पे ऊपर सिलेक्ट करने के बाद इफ आई वांट टू डू एनी परचेस ऑप्शन ओवर हियर, तो यहाँ पे कुछ ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं. मतलब यहाँ पे मैं मेरा सीवी भी डालूंगा या फिर आई यूज दिस पेमेंट मेथड एंड आई पे फॉर इट. तो ये सारी चीजें करने के लिए देयर हैज टू बी अ सर्वर. सर्वर मतलब क्या होता है,
जैसे कि आपके पास एक लैपटॉप होगा, दैट लैपटॉप या डेस्कटॉप और एनी मशीन और योर मोबाइल इटसेल्फ इज अ सर्वर। सर्वर का सर्वर को अगर हम तोड़े शब्द को, सर्व ये बेसिकली टू सर्व समथिंग। ओके, सर्व करना मतलब जैसे होटल में वेटर होता है, आप उसे ऑर्डर देते हो एंड आफ्टर दैट ही सर्व्स यू दैट ऑर्डर। सिमिलरली सर्वर इज अ मशीन ऑन द इंटरनेट और एनी नेटवर्क दैट सर्व्स यू, मतलब जो भी आपका रिक्वेस्ट रहेगा उसको सर्व करेगा। तो सिमिलरली ऑनलाइन वर्ल्ड में इन द टर्म्स ऑफ आईटी, व्हेन एवर वी आर ऑन एनी एप्लीकेशन, देन यूजर, एंड यूजर मतलब मैं, आप जो भी अमेजोन की वेबसाइट पे जो भी परचेस करने आया है, ही इज अ एंड यूजर। एंड नाउ दैट एंड यूजर विल आस्क फॉर समथिंग, जैसे मैंने अभी परचेस के ऊपर क्लिक किया, बाय नाउ पे ऊपर क्लिक किया, तो यहाँ पे कुछ तो लोड हुआ। तो मतलब हो क्या रहा है, मेरे लैपटॉप से रिक्वेस्ट जा रही है नेटवर्क के थ्रू ऑन द अमेजोन सर्वर। अमेजोन सर्वर देख रहा है यूजर कौन है, केदार ढोके, प्रोडक्ट का नाम क्या है, कोई तो शूज है। एंड नाउ अगर मैं यहाँ पे पे क्लिक करूँ तो मेरे कार्ड से, मतलब मेरे पर्टिकुलर बैंक अकाउंट से 721 रुपीज डिडक्ट होंगे एंड अकॉर्डिंगली ऑर्डर प्लेस हो जाएगा, ऑर्डर आउट फॉर डिस्पैच हो जाएगा, ऑर्डर आउट फॉर डिलीवरी होगा, ऑर्डर मिले मतलब आई विल पिक रिसीव दैट ऑर्डर। सो ये सारी स्टेप्स है, ठीक है। तो इन सब स्टेप्स को सर्व करने के लिए, इन सारी रिक्वेस्ट को सर्व करने के लिए, द मेजर कंपोनेंट दैट इज यूज इन द वेरियस एप्लीकेशन इज अ सर्वर। तो सर्वर को एकदम आसानी से अगर हम डिफाइन करें कि सर्वर इज अ मशीन दैट सर्व्स स्पेसिफिक रिक्वेस्ट ऑफ एंड यूजर। एग्जाम्पल क्या होंगे इसके, कि परचेस, मतलब अगर मैं कुछ बाय कर रहा हूं, इंस्टाग्राम के केस में एग्जाम्पल क्या होगा, जब आप पोस्ट पे क्लिक करते हो, है ना, जब आप कमेंट पे क्लिक करते हो, तब आप कमेंट डाल के एंटर करने के बाद कुछ तो सर्व हो रहा है, मतलब आपने जो डेटा डाला है, दैट डेटा इज गोइंग टू कम्युनिकेट विथ व्हाट, विथ इंस्टाग्राम सर्वर, है ना। वहां से इंस्टाग्राम सर्वर फिर आपके कमेंट रखेगा एंड कमेंट इज अगेन व्हाट, इट इज अ डेटा, ठीक है, दिस इज काइंड ऑफ अ स्टोरेज। तो ये हुए अपने आईटी के चार मेन वर्कफ्लो जिसके ऊपर पूरा इंडस्ट्री चलता है, ठीक है। मतलब आप कोई भी एप्लीकेशन उठा के देख लो, एनी आईटी कंपनी दैट यू नो, आपको जो बता है, ठीक है, एनी ऑफ योर फ्रेंड हु इज वर्किंग इन द आईटी इंडस्ट्री, वो इन चारों में से ही एक कंपोनेंट पे ही विल वर्क ऑन। नाम अलग अलग हो सकते हैं, इट कैन बी एनीथिंग। अगर ऊपर ऊपर से हम इसको और डिमिस्टिफाई करें स्टोरेज से साथ लेके, तो अब स्टोरेज को हमने बहुत ही सरल, मतलब एकदम इजी शब्दों में बताया कि इट इज समथिंग दैट स्टोर्स। तो अभी द वेरी फर्स्ट एप्लीकेशन विल बी डेटाबेस, ठीक है। आपने बहुत सारे सुना होगा कि लाइक समवन इज, डेटाबेस इज नथिंग बट दैट स्टोर्स। तो इसमें आएगा फिर एसक्यूएल एंड देन सो ऑन, माई सिक्वल एंड नॉन सिक्वल डेटाबेस हम देखेंगे आगे व्हाट दे आर, बट ऊपर ऊपर से दिस इज द डेटाबेस। और आपने सुना होगा कि वन ऑफ योर फ्रेंड इज अ डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर, और एसक्यूएल वगैरह सबको पता ही होगा कि व्हाट इज, सबने कॉलेज में इवन इफ सबको ही पता होता है कि लाइक व्हाट इज अ डेटाबेस एंड हाउ इट वर्क्स फॉर। अगर हम सिक्योरिटी के बारे में बात करें तो यहाँ पे अलग अलग प्रोवाइडर्स है जो ऑप्शन प्रोवाइड करते हैं। मैं जस्ट यहाँ पे नाम लिख रहा हूँ, यू डोंट नीड टू नो एग्जैक्टली हाउ दे आर वर्किंग, जस्ट फॉर सेक ऑफ सिक्योरिटी। सो माइक्रोसॉफ्ट जैसे एलडैप प्रोवाइड करता है, आपने सुना होगा एसएसओ ऑथेंटिकेशन, अगर आप आउटलुक यूज करते हो, मतलब जैसे एक एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको इसका ऑथराइजेशन का, कि जब आप जीमेल से अगर लॉग इन हो, ये मेरा ब्राउजर है, ठीक है, तो यहाँ पे आई एम लॉग्ड इन विथ माई आईडी केदार ढोके @gmail.com। तो ये सेम लॉग इन अगर मैं अभी गूगल के एप्लीकेशन कौन कौन से है, यूट्यूब है, जीमेल है, गूगल मैप्स है, गूगल स्टोरेज है, ठीक है, तो इन चारों के लिए ये मेरा सेम आईडी चलेगा। मतलब मुझे अलग अलग से लॉग इन करने की जरूरत नहीं है। अगर आप, मैं एक बार लॉग्ड इन हूँ विथ एप्लीकेशन लाइक एनी एप्लीकेशन, देन दैट विल बी थ्रू आउट यूज फॉर ऑल अदर एप्लीकेशन। तो बेसिकली एक एग्जाम्पल हुआ, ये हम डिटेल में समझेंगे कि लाइक हाउ इट वर्क्स एंड अदर थिंग। तो सिक्योरिटी का ये एक एग्जाम्पल हुआ। अनदर थिंग कम्स इज अ नेटवर्क। समवन वाज सेइंग अबाउट लाइक शी इज वर्किंग इन अ विप्रो इन अ नेटवर्क टेक्नोलॉजी। तो नेटवर्क इज अ वेरी वास्ट कंसेप्ट। तो नेटवर्क इंजीनियर मेक श्योर्स कि वेरियस जितने भी अपने सिस्टम्स है, देयर वाज सेम नेटवर्क। जैसे कि दो रिसोर्सेज जब अपने एक दूसरे के साथ बात करते हैं, तो हम अलग अलग नेटवर्क पे प्रोटोकॉल्स होते हैं, HTTP, HTTPS एंड ऑल दोस थिंग। तो ये हम डिटेल में दिखेंगे कि हाउ दोस थिंग्स वर्क।
एंड सर्वर के बारे में हमने बात की कि लाइक सर्वर इज एनीथिंग दैट सर्व्स समथिंग, मतलब जो भी मैं एप्लीकेशन पे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, जो भी पोस्ट, कमेंट, शेयर, ये सब चीजें जब मैं क्लिक करता हूँ बटन को, तो फॉर दैट स्पेसिफिक एक्शन, वो एक्शन के लिए एक रिएक्शन होता है. सो दैट इज नथिंग बट हैंडल बाय सर्वर. तो इसको लिखने के लिए, ये सब मैकेनिज्म हैंडल करने के लिए, वी हैव वेरियस लैंग्वेजेस, पाइथन, जावा, C++, PHP. तो ये सारी आपने सुना ही होगा कि समवन इज वर्किंग एज अ पाइथन डेवलपर, जावा डेवलपर, एनीथिंग. सो बेसिकली विद द हेल्प ऑफ दिस लैंग्वेजेस हम बैकएंड का कोड लिख सकते हैं, मतलब सर्वर को बता सकते हैं कि रिक्वेस्ट ऐसे आए तो मैं पाइथन में एक लॉजिक लिखूंगा कि विच विल हेल्प सर्वर टू प्रोसेस दैट रिक्वेस्ट, वो रिक्वेस्ट को कैसे प्रोसेस करना है. तो ये हुए अपने बिल्डिंग ब्लॉक. तो ये मैंने आपको बताया कि लाइक आईटी इंडस्ट्री चलती कौन सी है, कैसी है. तो अगर हम कोई भी एप्लीकेशन को ले, ठीक है, जस्ट एज एन एग्जांपल, जैसे अभी हमने अमेज़न देखा, एक बार मैं नेटफ्लिक्स पे आपको लॉगिन करके दिखाता हूँ. तो अभी हम क्या करेंगे, इन चार कंपोनेंट के ऊपर वी विल डिमिस्टिफाई नेटफ्लिक्स एज वेल. तो ये मैंने नेटफ्लिक्स का ओपन किया, आई एम नॉट लॉग्ड इन इनटू इट, बट यहाँ पे अभी अपने को क्या दिख रहा है कि लाइक इट इज शोइंग अस कि वेरियस सीरीज, ऐसे समझ लो फ्रेंड्स हो गई या एनीथिंग. तो दैट जब मैं फ्रेंड्स पे जाके क्लिक करूंगा एंड आई विल स्टार्ट वॉचिंग द वीडियो, तो इट विल बी नथिंग बट अ डेटा, सो दैट विल कम अंडर अवर स्टोरेज थिंग. ठीक है, तो ये हुआ अपना फंडामेंटल पहला ब्लॉक फॉर दैट आईटी एप्लीकेशन ऑफ नेटफ्लिक्स. सेकेंड थिंग, सिक्योरिटी. अब यहाँ पे अंटिल एंड अनलेस आई एम नॉट गोइंग टू साइन इन, ये मुझे कोई भी वीडियो या फिर किसी का भी एक्सेस नहीं देगा. दैट मीन्स नेटफ्लिक्स ने क्या किया, सेकेंड बिल्डिंग ब्लॉक यहाँ पे हमने देखा कि डेटा इज प्रोटेक्टेड बाय सिक्योरिटी इन एनी आईटी एप्लीकेशन. कोई भी आप एप्लीकेशन उठा लो, आप डायरेक्टली उसको एक्सेस नहीं कर सकते, दैट डेटा इज सिक्योर. थर्ड थिंग इज अबाउट नेटवर्क. सिंपली मुझे नेटफ्लिक्स के नेटफ्लिक्स के वीडियो देखने के लिए या फिर उसके साथ कम्युनिकेट करने के लिए, सिंपल टर्म्स में आई विल नीड अ नेटवर्क कनेक्टिविटी दैट विल कम्युनिकेट विद अ नेटफ्लिक्स सर्वर. एंड नॉट ओनली दैट, मेरा इंटरनेट स्टेबल होना चाहिए. अगर स्पीड स्लो है, कम है, ज्यादा है, then that will affect the quality of video that I am watching. Okay. And fourth thing is about server. Server मतलब क्या? मैंने जैसे आपको बताया कि मैं इधर आके, जैसे अभी when I am going back on the Netflix homepage, तो यहाँ पे sign in के ऊपर मैंने क्लिक किया, तो ये जो पेज चेंज हो रहा है ना यहाँ पे, मतलब हम I jump from page one to page two, इसके लिए कुछ तो मतलब लॉजिक लिखा है किसी डेवलपर ने, किसी सॉफ्टवेयर इंजीनियर ने. He has write down the code in these languages, any one of the languages that makes sure that pages are getting reflected. I mean, so that is nothing but a server जिसके ऊपर basically पूरा पेज hosted है और जो मेरी request को serve करता है. So ऊपर से, I mean, very talking in a very layman's language. So these are the fundamental block when we talked about any IT application. इसमें किसी को कुछ doubt है before moving forward, कुछ समझा नहीं और anything? Okay, I'll take it as a no. Simple था. अब हमने ये चीज क्यों देखी, IT industry में main block कौन कौन से है and all those things. देखो, cloud समझने से पहले we need to understand कि cloud जब नहीं था तब चीजें कैसी थी. Okay, हमने ये समझा कि कोई भी application, मतलब चाहे वो आज हो, चाहे वो 20 साल पहले हो, 30 साल पहले हो, these were the fundamental things that were needed. But जब क्लाउड नहीं था तब क्या एप्लीकेशन नहीं थे क्या? AWS came into like 2005-6 बस, बट उससे पहले भी फेसबुक उससे पहले आया है, मतलब फेसबुक और बहुत सारी चीजें उस समय, those were not on board on the cloud. So we need to understand why cloud and how were things before cloud. तो अभी दो पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करते हैं. बिफोर व्हाई क्लाउड, हमें समझना होगा कि जब क्लाउड नहीं था तब चीजें कैसी थी. तो हमने ये चार पॉइंट्स देखे कि अगर मुझे मेरा कोई भी आईटी में बिजनेस स्टार्ट करना है तो ये चार चीजें मुझे लगेंगी. तो इन सब चीजों को हैंडल करने के लिए पहली चीज कौन सी थी, वी टॉक्ड अबाउट स्टोरेज. अब समझ लो कि हमारे पास कोई एक आइडिया है, एक स्टार्टअप स्टार्ट करना है हमें, तो वेरी फर्स्ट थिंग दैट वी नीड टू टेक केयर ऑफ अबाउट इज ऑफ स्टोरेज. स्टोरेज मतलब हमें क्या लगेंगे, जैसे हमारे पास लैपटॉप है, एक फिजिकल डिवाइस है दैट बेसिकली स्टोर्स द इंफॉर्मेशन, जिसके अंदर हमारी मूवीज है, फोटोज है,
इट्स एक्स्ट्रा जो भी चीजें हैं, तो दैट स्टोरेज वो बेसिकली एक फिजिकल डिवाइस है. तो सिमिलरली अगर हमने कुछ नया काम स्टार्ट किया आईटी में जिसको स्टोर करना है, उसका डेटा समझ लो कि है टेराबाइट्स में है या फिर मोर देन दैट पेटाबाइट्स में है, देन वी विल नीड अ फिजिकल सर्वर. आपने सुना होगा सर्वर्स के बारे में, रैक्स होते हैं, मतलब बड़े बड़े डेटा सेंटर्स के अंदर जो मशीन्स होती है. सो बेसिकली दैट मशीन्स अ फिजिकल सर्वर्स टू स्टोर द डेटा. तो दिस वॉज बिफोर क्लाउड. अगर मेरे पास क्लाउड टेक्नोलॉजी कोई नहीं होती तो मेरे पास मतलब लाइक टू स्टोर द वेरियस इन्फॉर्मेशन आई वुड बी नीडिंग द स्टोरेज. दैट वॉज द फर्स्ट थिंग अगर मैं क्लाउड यूज नहीं कर रहा हूँ तो. तो अभी इसका डिसएडवांटेज क्या हो सकता है, अगर मुझे सर्वर्स खरीदने हैं, आई मीन रैक्स, वो बड़ी बड़ी जो मशीन है वो अगर खरीदनी है तो वॉट आई हैव टू डू, मुझे मार्केट में जाके पैसा डालना पड़ेगा उसमें, आई हैव टू स्पेंड द मनी ऑन इट, राइट? तो आई हैव टू वॉट वी कैन से परचेस परचेस कैपिटल. कैपिटल मतलब अपना एक्चुअल सर्वर्स, कैपिटल एक्सपेंस. तो If I'm starting any business, मेरे I just got an idea of something कि मुझे ये business start करना है, तो very first thing that I had to do was to purchase the servers or storage. तो उसके लिए मुझे market में जाऊंगा and I'll purchase it. अब हो कैसा रहा है कि मेरा estimate ऐसा है कि मैं जो business चालू कर रहा हूँ, let's say कि मेरे एक friend का shop है, maybe clothing shop, and मुझे वो online करना है. मतलब अभी तक चल रहा था वो offline, but friend wants कि वो product जैसे Amazon का है वैसे ही wants to sell the product. तो मैं क्या करूंगा, मुझे लगेगा कि ओके मे बी उसका डेटा 10 टेराबाइट का है टोटल, तो मैं अंदाजे से अप्रोक्सीमेटली आई विल गो टू द मार्केट, आई विल ऑर्डर द फिजिकल रैक ऑफ 10 टेराबाइट्स, विच अज्यूम करते हैं हमको उसका कॉस्ट आया 50,000, ठीक है? तो ये चीज हमने पहले की, वी आर स्टार्टिंग अ बिजनेस, स्टोरेज हो गया. सेकेंड थिंग इज अबाउट सिक्योरिटी. सिक्योरिटी के लिए हमने कहा कि लाइक हमें एक ऑथेंटिकेशन लिखना है, यूजर को साइन इन साइन आउट करना है. तो लेट से मैंने एक पर्टिकुलर माइक्रोसॉफ्ट की एक सर्विस ली फॉर द ऑथेंटिकेशन एंड अदर थिंग, जिसके लिए मैंने पे किया. नथिंग इज फॉर फ्री. तो लेट से फॉर दैट सर्विस मैंने ऐसा अज्यूम किया कि जो मैं बिजनेस स्टार्ट कर रहा हूँ उसके लिए मे बी 30,000 यूजर्स होंगे विच विल बी यूजिंग इट. एंड फॉर दिस 30,000 यूजर्स माइक्रोसॉफ्ट इज चार्जिंग मी let's say maybe 20,000 rupees for that mechanism. तो ये मेरा cost उसके लिए हुआ. So I'll have to pay upfront. मैं Microsoft को pay करूँगा and I'll use their service. Third thing is about network. Network मतलब क्या? मेरे जैसे हमने discuss किया कि network is basically enables us कि हम communicate कर पाए. मतलब it is वो connect करता है to the various machines. तो हमने जो ये फिजिकल सर्वर्स खरीदी किए टू लाइक टू स्टोर द डेटा, उसको कनेक्ट करने के लिए आई हैव टू ब्रिंग द नेटवर्क डिवाइसेस, जैसे राउटर्स हो गए, देयर आर वेरियस थिंग्स, मॉडेम्स, स्विचेस. आपने कॉलेज के लैब्स में देखे होंगे ये चीजें कि लाइक एक वेरियस आपके जो कंप्यूटर लैब्स होते हैं, और इवन इन साइबर कैफे, अभी कोई जाता नहीं है बट स्टिल, कि वो जो मशीन्स है ना वो एक नेटवर्क पे कनेक्ट होती है विद द हेल्प ऑफ इथरनेट एंड अदर थिंग्स. तो इसका मुझे कॉस्ट ये परचेस करना होगा. अगर मैं 50,000 का सर्वर मैंने खरीदा तो आई हैव टू मे बी परचेस नेटवर्किंग डिवाइसेस, वायरिंग एंड अदर थिंग, इट माइट कॉस्ट मी 10,000 रुपीस. एंड लास्ट थिंग वाज अबाउट सर्वर. सर्वर इज अगेन अ मशीन. जैसे हमने डेटा स्टोरेज के लिए फिजिकल रैक्स खरीदी की है, सिमिलरली वी विल हैव टू परचेस दिस फॉर सर्वर्स एज वेल, एक मशीन रन करने के लिए. तो समझ लो कि इसका भी कॉस्ट 50,000. ये हम क्या कर रहे हैं, ये जो पॉइंट्स है ना, हम लाइक वी आर अंडरस्टैंडिंग क्लाउड की जरूरत क्या है, व्हाई वी आर यूजिंग अ क्लाउड. ओके, तो अभी अपना टोटल कॉस्ट हुआ, छोटा सा बिजनेस है अपना, कि लाइक 50,000 डेटाबेस के लिए, 50,000 विल बी फॉर द सर्वर्स, नेटवर्किंग का 10,000, एंड माइक्रोसॉफ्ट को हमने लाइक लॉगिन मैकेनिज्म के लिए दिए 20,000. सो टोटल कॉस्ट जो हमें स्टार्ट करने से पहले ही, बिजनेस स्टार्ट करने से पहले लाइक इट इज 1,30,000 मैंने पे किए, ठीक है? मैंने सब चीजें खरीदी, आई हैव परचेस एवरीथिंग एंड वी स्टार्टेड द बिजनेस. बिजनेस स्टार्ट करने के बाद हुआ ये कि आई वाज एक्सपेक्टिंग कि यूजर्स आएंगे मतलब 3,000, बट एक्चुअल में यूजर आए सिर्फ 10.
10 यूजर आए तो 10 यूजर का डेटा था मैक्सिमम 100, लेट्स से 100 MB, जो भी उन्होंने यूज कर रहे हैं या फिर ऑर्डर्स डाल रहे हैं ऑल दोस थिंग. और मैंने अज्यूम कितने किए थे यूजर, 30,000. डेटा अभी हो यूटिलाइज कितना हो रहा है, 100 MB. मैंने सर्वर कितने के खरीदे, 10 terabytes, जिसका कॉस्ट मुझे 50, लाइक आई हैव पेड दिस मच अमाउंट. तो इससे सबसे बुरी, मतलब व्हाट इज द सैडेस्ट थिंग व्हिच इज हैपनिंग ओवर हियर इज कि मैंने जो लाइक टोटल 130,000 पे किए थे, नाउ दैट इज अ टोटल वेस्ट, राइट. मतलब मेरा अगर डेटा सिर्फ 100 MB का था, मतलब मुझे पहले लगा कि लाइक दिस बिजनेस विल गो अप, बट इट डिडंट, वो उतना चला नहीं एंड इट इज अ लॉस. तो अभी ये जो मैंने वॉट एवर आई हैव स्पेंड ऑन दिस मशीन, दैट इज अ, दैट विल बी द टोटल लॉस ओवर देयर. सो दिस इज द फर्स्ट डिसएडवांटेजेस अगर हम क्लाउड यूज नहीं करते हैं तो. अगर इसी कंसेप्ट को, ये जो हमने किया ना कि अगर क्लाउड पे चीजें नहीं है, अगर हम सर्वर वगैरह हम सब लोकली सेटअप कर रहे हैं तो उसको हम कहते हैं ऑन प्रीमाइस. ये टर्म याद रखना, ऑन प्रीमाइस. प्रीमाइस का मतलब होता है कि लाइक वी आर डूइंग समथिंग ऑन द फ्लोर, मतलब मैं, हम जहाँ पे बिजनेस कर रहे हैं वहीं पे वी आर हैविंग डेटा सेंटर्स एंड अदर थिंग. तो क्लाउड के अगेंस्ट जो होता है, अगर कोई चीज क्लाउड पे नहीं है तो ऑन प्रीमाइस पे है, ठीक है. तो ये जो हमने एस्टिमेशन निकाला, ये हमने ऑन प्रीमाइस का निकाला. तो द फर्स्ट डिसएडवांटेज ऑफ ऑन प्रीमाइस इंफ्रा इज पेइंग अपफ्रंट. जो हमने देखा, जैसे हमने 130,000 पे किए फॉर स्टार्टिंग द बिजनेस एंड बाद में हमें पता चला कि यूजर्स तो उतने आए नहीं एंड इट वाज अ कंप्लीट लॉस. ये पूरा लॉस हो गया हमें 130,000 का. अब सेकंड यूज केस इसमें ये हो सकता है कि नेक्स्ट बिजनेस मैंने फिर स्टार्ट किया, अब मेरे दिमाग में समझ गया कि मैं ये इट कैन, मतलब यूजर्स कैन बी लेस. तो मैंने क्या किया, इंस्टेड ऑफ 130,000 नेक्स्ट बिजनेस जो स्टार्ट किया उसका मैंने बजट रखा एकदम मिनिमम. लाइक मैंने सारी चीजें सेटअप की बस 20,000 में, इंस्टेड ऑफ 130,000. सेम चीजें आई हैव डन द सेटअप, बट अभी मैंने ऐसा सोचा कि यूजर्स कैन बी लेस, लेट्स स्पेंड लेस. तो मैंने स्पेंड किया 20,000 रुपीज. नाउ जब मेरा एक्चुअल साइट अप हुआ, मेरा बिजनेस लाइव गया वेबसाइट ऑनलाइन पे, तो इंस्टेड ऑफ 20 यूजर्स मुझे यूजर्स आए 1 lakh, वो एकदम हाई चला गया. बट लेकिन इश्यू ऐसा है कि सिंस आई हैव स्पेंड लेस ऑन द इंफ्रास्ट्रक्चर, नाउ माई इंफ्रास्ट्रक्चर कैनॉट हैंडल द 1 lakh कस्टमर्स. तो अभी इसमें भी इश्यू क्या हुआ कि मतलब मैंने जो मुझे वापस से जाके आई हैव टू परचेज द थिंग्स अगेन. तो मतलब ये 20,000 जो मैंने स्पेंड किए थे ऑन द इनिशियल इंफ्रास्ट्रक्चर, दैट हैज बिकम द वेस्ट. तो दिस इज द डिसएडवांटेज, मतलब अगर इफ यू आर नॉट यूजिंग क्लाउड तो हमें ऐसे ऐसे, मतलब दिस इज द वे टू सेट अप द बिजनेस. अगर हम क्लाउड यूज नहीं कर रहे हैं तो देर इज अ हाई चांसेस ऑफ लॉसेस इफ वी आर नॉट ऑन द क्लाउड. सो दैट इज द फर्स्ट डिसएडवांटेज. अनदर थिंग इज अबाउट, अगर समझ लो कि ओके वी हैव स्टार्टेड द बिजनेस विद दिस सेटअप 130,000 रुपीज, और आगे जाके अभी यूजर्स हमने कितने कंसिडर किए, 30,000, बट कल जाके ये यूजर्स हो गए 90,000. तो अगेन आई विल हैव टू परचेज द टू और थ्री मोर सर्वर्स एंड आई विल हैव टू डू सेटअप फॉर देम. और वापस जाके अगर कस्टमर 60,000 या फिर कम हो रहे हैं तो मैं, मतलब इस कंसेप्ट को कहते हैं इलास्टिसिटी या फिर स्केलिंग. कि इफ आई एम यूजिंग ऑन प्रीमाइस अवर इंफ्रास्ट्रक्चर इज नॉट स्केलेबल. स्केलेबल मतलब स्केलेबल इज समथिंग, स्केलेबिलिटी इज समथिंग कि एज पर नीड, जरूरत के हिसाब से मेरा जो टोटल आईटी का इंफ्रास्ट्रक्चर है, स्टोरेज हो गया, नेटवर्क हो गया, सिक्योरिटी हो गई, सर्वर हो गए, दैट शुड स्केल अप. मतलब जब डिमांड ज्यादा है देन इट शुड इंक्रीज इटसेल्फ, जब डिमांड कम है यूजर्स की देन इट शुड डिक्रीज, मतलब वो कम होना चाहिए. तो दैट इज द सेकेंड डिसएडवांटेजेस ऑफ यूजिंग ऑन प्रीमाइस, अगर जब हम अगर क्लाउड यूज नहीं करते हैं तो. तो अभी आते हैं व्हाई क्लाउड. क्लाउड हमें ऐसा क्या प्रोवाइड करता है, क्लाउड कंप्यूटिंग या क्लाउड टेक्नोलॉजी की विद द, मतलब बेनिफिट्स क्या है. तो वेरी फर्स्ट थिंग इज, बिफोर गोइंग टू द बेनिफिट्स, मैं जस्ट कंसोल पे लॉग इन करता हूँ. आई विल एक्सप्लेन कि हाउ कंसोल पे हाउ टू लॉग इन एंड हाउ टू डू थिंग्स. तो क्लाउड का एक सबसे बड़ा बेनिफिट ऐसा है कि लेट्स से इफ आई वांट टू सेट अप अ सर्वर, जो हमारा लास्ट कंपोनेंट यहाँ पे था, ठीक है, कि हमें पता है कि कोई भी बिजनेस स्टार्ट करने के लिए लगता है एक सर्वर. तो सर्वर को अगर मुझे सेटअप करना है तो इंस्टेड ऑफ गोइंग टू द मार्केट
पेइंग 50,000 एंड वी डोंट नो कि वो 50,000 जो मैं पे कर रहा हूँ उसके सच में उतने यूजर्स आएंगे क्या, आइदर कम भी आ सकते ज्यादा भी आ सकते, उसके लिए क्लाउड प्रोवाइड्स मी अ सॉल्यूशन। मैं सीधा यहाँ पे सर्विस में आऊंगा, आई विल एक्सप्लेन यू कि अभी इस पे ध्यान मत देना कि लाइक व्हाट इज दिस एंड हाउ आई एम डूइंग दिस, आई एम शोइंग यू जस्ट कि क्लाउड कैसे मुझे हेल्प करता है। तो समझ लो कि मुझे एक नेटफ्लिक्स जैसा कुछ एप्लीकेशन बनाना है, देन आई विल टाइप अ नेम नेटफ्लिक्स, इमेज एंड अदर थिंग्स आई विल शेयर, एंड मैं यहाँ पे जस्ट एज सून एज आई क्रिएट ऑन द लॉन्च, ठीक है, तो क्लाउड विल क्रिएट अ सर्वर फॉर मी। एंड समझ लो कि अपन ने सर्वर जो क्रिएट किया उसका कैपेसिटी है लेट्स से 10,000 यूजर्स को सर्व करना, ठीक है, मतलब 10,000 यूजर अगर अपने सिस्टम पे लॉगिन करते हैं तो चल जाएगा, वहां तक चल जाएगा। तो मैंने लॉन्च किया, तो लॉन्च करने के बाद अगर कल जाके यूजर्स 20,000 हो रहे हैं तो जो मैं सर्वर यहाँ पे लॉन्च कर रहा हूँ आई डोंट नीड टू डिलीट दैट, मैं उसी को मॉडिफाई कर सकता हूँ सो दैट वो 20,000 यूजर्स को संभाले या फिर 30,000 को या फिर 5,000 को। सो दैट इज द वेरी फर्स्ट बेनिफिट दैट क्लाउड इज गिविंग अस। और इसका पेमेंट जो है द ग्रेट थिंग इज कि अगर मैं एक मशीन खरीद रहा हूँ फॉर ऑन प्रीमाइस, मतलब अगर मैं क्लाउड पे नहीं हूँ तो आई विल हैव टू पे अपफ्रंट। अपफ्रंट मतलब आप यूज करो मत करो आपको इतना पैसा देना ही है फॉर दैट सिस्टम। बट क्लाउड की सबसे बड़ी मतलब ब्यूटी ये है कि इट यू नीड टू पे ओनली फॉर द थिंग्स दैट यू हैव यूज, जितना आप यूज कर रहे हो। अगर मैं एक स्पेसिफिक सर्वर 4 दिनों के लिए यूज कर रहा हूँ तो आई हैव टू पे फॉर ओनली 4 days, उतना ही उसका पेमेंट होगा, मतलब उतना ही मुझे पे करना होगा। अगर 4th दिन के बाद आई फील कि मुझे सर्वर नहीं चाहिए, डिलीट करना है, यू विल नॉट पे आफ्टर दैट। तो दैट इज द ब्यूटी ऑफ द क्लाउड। तो ये दिस इज द वेरी बिगेस्ट एडवांटेज ऑफ अ क्लाउड कंप्यूटिंग कि आप जब चाहे तब जैसा चाहे वैसा, मतलब आप विद इन अ मिनट यू कैन क्रिएट द सिस्टम्स, यू कैन डिलीट द सिस्टम्स, यू कैन अपडेट द सिस्टम एंड यू कैन प्ले विद द सिस्टम। मतलब नेटफ्लिक्स का पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर इन्होंने खड़ा किया है इसके पीछे, दिस कैन गेट अप विद इन 5 मिनट्स। आप 5 मिनट के अंदर इस नेटफ्लिक्स के एप्लीकेशन को चलाने के लिए जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर लग रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब कौन कौन सी चीज है, ये 4 चीज है, स्टोरेज, सिक्योरिटी, नेटवर्क, सर्वर्स, अदर थिंग्स। तो ये सारी चीजें विद द हेल्प ऑफ क्लाउड यू कैन स्पिन अप। स्पिन करना मतलब खड़ा, मतलब लाइक टू क्रिएट इट, वो आप कर सकते हो लाइक 5 to 10 minutes। दैट इज द पावर ऑफ क्लाउड एंड दैट इज द बिगेस्ट बेनिफिट ऑफ यूजिंग द क्लाउड। तो ये बेसिकली ये चीज हमें क्लाउड प्रोवाइड करता है कि वी कैन गो लाइव इन अ मिनिमम टाइम। हमें गेस करने की जरूरत नहीं है कि कितना यूसेज इसका रहेगा या फिर कितना नहीं रहेगा, एंड दैट इज द बिगेस्ट बेनिफिट। इसमें यहाँ तक कोई डाउट है प्लीज आस्क। No doubt, Kedar. Okay, great. Simple सा था। हमने देखा कि IT के मतलब basic components कौन-कौन से हैं। Then we talked about कि अगर cloud computing नहीं है, cloud मतलब just think of कि हम चीजें manage नहीं कर रहे, someone else is doing for us. Okay, cloud मतलब it is like कि जैसे हम Amazon का AWS है या फिर Microsoft का Azure है, Google का GCP है, अलीबाबा है, देर आर एन नंबर ऑफ थिंग्स। तो जो क्लाउड प्रोवाइडर जो भी हम चूज कर रहे हैं, जितने भी चीजें हमने यहाँ पे डिस्कस की है, सर्वर, नेटवर्किंग, सिक्योरिटी, दे आर प्रोवाइडिंग अस द इंफ्रास्ट्रक्चर। तो इससे होगा क्या, समझ लो कि अनिल अभी डेवलपर है, ठीक है, एज एन एग्जाम्पल वो पाइथन डेवलपर है एंड उसके दिमाग में एक आइडिया आया है कि ही नीड्स टू स्टार्ट, मतलब उसको स्टार्ट करना है। तो उसकी ही इज एक्सपर्ट इन पाइथन, उसको बताया कि पाइथन का कोड कैसे लिखते हैं, सर्वर को आप कैसे करते हैं, बट उसको बताने कि नेटवर्क कैसा होता है, उसको बताने कि सर्वर आप कैसे होते हैं, एंड ही उसको जाना भी नहीं उसमें, मतलब उसका उसको ही डजंट वांट टू वेस्ट टाइम इन इन दोस थिंग, इंफ्रास्ट्रक्चर वाली जो चीजें हैं, सिक्योरिटी वाली हो गई, स्टोरेज वाली हो गई। तो AWS विल इनेबल अनिल कि आप सिर्फ पाइथन पे फोकस करो, फोकस ऑन द कोड, आप अच्छे से कोड लिखो, वॉट एवर यू वॉन्ट टू राइट दैट, बाकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर वाली चीजें हैं दैट विल बी टेकन केयर ऑफ taken care by the cloud provider, जो भी है आपका, AWS है, Microsoft है, any one of them. So that is the benefit of the cloud. मतलब we can focus on the business idea rather than worrying about the infrastructure. ठीक है, तो this will enable us कि मैं एक दिन में अगर मेरे पास idea is clear,
ठीक है, इफ आई एम श्योर कि मुझे मुझे लाइक एक एक ऐसा ऐप बनाना है कि जो एक पर्टिकुलर चीज करेगा, मतलब इट कैन बी एनीथिंग. तो इफ माय कोड इज रेडी देन आई कैन मेक साइट लाइव विद इन 10 मिनट्स बाय द विद द हेल्प ऑफ दिस वेरियस क्लाउड प्रोवाइडर्स, क्लाउड टेक्नोलॉजी. और अगर मैं आज उसको लाइव कर रहा हूँ और कल सुबह मुझे लगता है कि नहीं यार इसमें घाटा है, दिस इज इन लॉस, दिस इज नॉट वर्किंग, तो इमीडिएटली आई कैन डिलीट दैट इंफ्रा और मैं बस आज के लिए पे करूंगा. दैट विल बी वेरी मिनिमल. सो दैट इज द पावर ऑफ क्लाउड टेक्नोलॉजी. मतलब आप बिजनेस को तुरंत अप कर सकते हो. तो ये बेसिकली क्लाउड का फंडा है कि मतलब अगर आईटी इंडस्ट्री की जितनी भी चीजें हैं, कोई भी आप ऐसे इमेजिन करो कि कोई भी एप्लीकेशन के लिए एक पर्टिकुलर चीजें लगती है, वो चलाने के लिए स्टोरेज लगता है, नेटवर्क लगता है, सर्वर लगता है, और वो चीजों को चलाने के लिए जो अपने को पहले ट्रबलसम था वो अब क्लाउड दूर कर रहा है. क्लाउड इज टेकिंग केयर ऑफ द इंफ्रास्ट्रक्चर नेटवर्किंग पार्ट. आपको आके बस आपका कोड डिप्लॉय करना है, कोड लिखना है, एंड दैट्स इट. दैट्स ऑल द AWS और एनी क्लाउड टेक्नोलॉजी इज ऑल अबाउट. नाउ कमिंग टू द AWS, नाउ क्लाउड प्रोवाइडर आपको जैसे मैंने बताया देर आर एन नंबर ऑफ देम, बट मेजर मार्केट जो है दैट इज फॉर AWS. तो मोस्टली लाइक AWS स्टार्टेड इन 2006 एज अ मतलब 2005 या 6 में दे हैव स्टार्टेड एंड एक्चुअली इन वेरियस रीजन्स. एंड अभी अजूर एंड GCP इज ऑल्सो विद देम, बट मोस्टली AWS इज हैविंग द मैक्सिमम मार्केट ऑफ द क्लाउड. तो अमेजोन, AWS बेसिकली स्टैंड फॉर अमेजोन वेब सर्विसेस. अमेजोन वेब सर्विसेस. तो इस नाम में, अमेजोन वेब सर्विसेस में, यहाँ पे जो वेब लिखा है, एज आई टोल्ड यू एनी आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर विल नीड अ नेटवर्क. और वेब का मीनिंग होता है कि इट इज अ वेब, इट इज अ कनेक्शन, इट इज अ इंटरकनेक्शन. तो दैट इज व्हाट अमेज़न इज डूइंग. आपको आईटी का कोई भी एप्लीकेशन क्रिएट करने के लिए जो भी चीजें लगेंगी, जो भी सर्विसेज लगेंगी, ठीक है, दोज विल बी प्रोवाइडेड बाय अमेज़न वेब सर्विसेज. इट इज अ क्लाउड प्रोवाइडर. अब व्हेन वी से सर्विसेज, ठीक है, सर्विसेज मतलब क्या होगा, रिमेम्बर दैट कि AWS इज ऑल अबाउट द सर्विसेज. ठीक है, सर्विसेज मतलब क्या होगा, जैसे आप अभी इसमें एग्जांपल कौन सा ले, हाँ, लेट्स टेक एन एग्जांपल ऑफ एनी मॉल और डीमार्ट. व्हेन यू गो टू द डीमार्ट, तो डीमार्ट आपको कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करता है, राइट? आप जब डीमार्ट में जाते हो तो व्हाट आर द सर्विसेज? तो बेसिकली डीमार्ट में जाके यू कैन परचेस वेरियस आइटम्स. आप वहाँ पे क्लोथ परचेस कर सकते हो, सैनिटरी आइटम्स परचेस कर सकते हो, यू कैन परचेस ईटिंग एट एनीथिंग. इट इट प्रोवाइड्स यू 8 to 10 types ऑफ सर्विसेज दैट यू कैन परचेस ओवर देयर. सो दैट इज द फीचर ऑफ द डीमार्ट. ये डीमार्ट का एग्जाम्पल हो गया. अनदर थिंग कैन बी व्हेन यू गो टू द मॉल, मॉल में जाके यू कैन वॉच अ टीवी वहाँ पे, सॉरी, यू कैन वॉच अ मूवी, देन वहाँ पे यू कैन परचेस द क्लोथ्स, यू कैन ईट, है ना, वहाँ पे आप पिज्जा बर्गर खा सकते हो. तो दीज आर द सर्विस प्रोवाइडेड बाय मॉल. जब आप हॉस्पिटल में जाते हो, यू कैन, वहाँ पे भी अलग अलग चीजें होती है. वहाँ पे ब्लड सैंपल कलेक्शन के लिए लैब होती है, वहाँ पे सोनोग्राफी होती है, वहाँ पे ऑपरेशंस भी होते हैं, वहाँ पे ओपीडी भी होती है ना. तो दीज आर द सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय द हॉस्पिटल्स. तो वेन वी टॉक अबाउट अमेजोन वेब सर्विसेज, तो वॉट आर द सर्विसेज अमेजोन AWS इज प्रोवाइडिंग अस? तो यहाँ पे जो भी चीजें हमने डिस्कस की, स्टोरेज, नेटवर्क, सर्वर, तो इसी के आगे हमें सब, मतलब इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए, स्टोरेज को क्रिएट करने के लिए जो भी सर्विसेज मुझे लगेंगी, दोज विल बी प्रोवाइडेड बाय अमेजोन, अमेजोन वेब सर्विसेज. एज एन एग्जाम्पल हमने यहाँ पे पढ़ा था कि लाइक स्टोरेज का एग्जाम्पल वॉज अ डेटाबेस, SQL, नो SQL. तो अमेजोन क्या करेगा, जस्ट आई विल गो टू द कंसोल. ठीक है, ये अमेजोन का बेसिकली वेब पेज है. ये वी विल सी इन डिटेल कि इस पे लॉग इन कैसे करते हैं, अकाउंट क्रिएट कैसे कर मतलब हाउ वी कैन क्रिएट द अकाउंट एंड अदर थिंग्स. बट जब मैं यहाँ पे सर्विसेज पे क्लिक कर रहा हूँ, तो दिस आर द वेरियस, आई मीन दिस आर द वेरियस सर्विस ऑप्शन विच आर गेटिंग प्रोवाइडेड बाय AWS. तो जब मैं ऑल सर्विसेज पे क्लिक कर रहा हूँ, तो स्टार्टिंग विथ ए, अल्फाबेटिकली ए से इतनी सर्विसेज है, API गेटवे, App Stream, App Sync, Artifact, और ये हर 2 या 3 दिन में अपडेट होती रहती है. सो AWS इज ऑल अबाउट द सर्विसेज. आपको जितनी ज्यादा सर्विसेज बता है, उतना ज्यादा यू कैन
आई मीन इंटरेक्ट विद वेरियस, मतलब उतना ज्यादा आप इंटरव्यू में बता पाओगे. द व्हेनेवर यू गो इनटू द इंटरव्यू द वेरी फर्स्ट थिंग इज कि आपने कितने ज्यादा AWS की सर्विसेज पे काम किया है, हाउ मच सर्विसेज यू वर्क, हाउ मच सर्विसेज यू नो. तो दैट इज द वेरी फर्स्ट क्वेश्चन. एंड अगर कोई दैट वी विल सी नाउ कि कौन कौन सी सर्विसेज है अभी इसमें टोटल, अगर हम टोटल लिस्ट आउट करें ना अमेजोन का, इट विल बी मोर देन 50-100, लाइक देर आर मेनी सर्विसेज. तो हमें वी डोंट नीड टू लर्न ईच ऑफ देम, हमें सारी सर्विसेज को जानने की जरूरत नहीं है, बट 8 से 10 सर्विसेज है जो वाइडली यूज होती है. आप कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में कोई भी प्रोजेक्ट को उठा लो, इन एनी ऑर्गेनाइजेशन, उसमें वो कॉमन सर्विसेज यूज होंगी ही होंगी. जैसे हमने जब स्टोरेज की यहाँ पे बात की, स्टोरेज में कौन सी चीजें आती है, ऊपर ऊपर से मैं बताता हूँ. जैसे डेटाबेस, तो डेटाबेस के लिए अमेजोन एक सर्विस प्रोवाइड कर रहा है RDS, ठीक है. दिस इज वेरी टॉप लेवल, ये मतलब डोंट ट्राई, आपको सारी चीजें व्हाट इज RDS एंड हाउ इट इज गेटिंग ओपन ये सब अभी समझने की जरूरत नहीं है. मैं आपको बस इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ हाउ द थिंग्स आर. तो यहाँ पे जैसे समझ लो कि मुझे डेटाबेस एक चाहिए मेरे एप्लीकेशन के लिए, जो बेसिकली यूजर का इन्फॉर्मेशन स्टोर करेगा, उसका हिज नेम, हिज मोबाइल नंबर, हिज फोन नंबर, वॉट एवर इट इज. तो मैं यहाँ पे आऊंगा, डेटाबेस को क्रिएट करूंगा, एंड डिटेल्स विल बी एंटर्ड ओवर हियर. आई क्लिक ऑन लॉन्च, हो गया, दैट्स इट. माय डेटाबेस इज क्रिएटेड विद इन 1 मिनट, लेस देन 1 मिनट. एंड ब्यूटी इज दैट इसका जो कॉस्टिंग रहेगा, इट विल बी एज पर यूज. जितने टाइम के लिए डेटाबेस यूज हुआ, उतने टाइम के लिए आई विल बी चार्ज फॉर. सो दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ द सर्विसेस, ठीक है. मतलब अमेजोन ने, AWS ने क्या किया, AWS ने मुझे डेटाबेस एज अ सर्विस प्रोवाइड की. सो दिस इज द एग्जाम्पल, ये मेरी पहली सर्विस है. आफ्टर दैट अगर समझ लो कि लाइक अनदर थिंग दैट वी टॉक्ड अबाउट द सिक्योरिटी, सिक्योरिटी के लिए जैसे यहाँ पे व्हाट वी कैन यूज, मे बी सिक्योरिटी के लिए कॉग्निटो करके है. तो जैसे कि ये नेटफ्लिक्स का जो यहाँ पे साइन इन मैकेनिज्म है, जो बेसिकली डेटा को सिक्योर कर रहा है, इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए AWS मुझे एक सर्विस प्रोवाइड करता है, Amazon Cognito, which basically provides identity को secure करता है, login mechanism create करता है ये मेरे लिए. So this is the another example, another service which AWS is providing us. ठीक है. Third thing is about the network. तो network अगर मुझे AWS में create करना है, then I can AWS एक service provide करता है VPC. So with the help of this service, I can create my private network. Network में पूरी चीजें I will create कि like ये चीजें हम बाद में देखेंगे कि VPC क्या होता है, नेटवर्क क्या होता है, सबनेट्स क्या होता है उसके अंदर. बट आई एम जस्ट शोइंग यू द डिस्प्ले कि लाइक ये सारी चीजें हमें AWS प्रोवाइड करता है. देन फोर्थ थिंग वाज अबाउट सर्वर. सर्वर अगर मुझे AWS पे मतलब कोई एक सर्वर क्रिएट करना है, देन EC2 इज द सर्विस. तो आई विल जस्ट क्लिक ऑन द EC2, आई विल सिंपली क्लिक ऑन द इंस्टेंसेस, क्रिएट लॉन्च एन इंस्टेंसेस, एंड आई विल क्रिएट द सर्वर. सो दिस इज, मतलब आप ऐसा समझ लो कि एज अ in the IT industry, AWS help us to create all the infrastructure in the minimum cost, and we can just focus on our business idea, and AWS help us to take that business online within like minutes, with a minimum downtime. So that is the beauty of the AWS. So AWS various service provide karta hai, and which jo hum important hai, like which service are widely getting used, that we will study in the course that we are going to start. But AWS का ये ही core है. So if anyone ask what do you understand by AWS, the very first thing that should be clear in your mind is कि सबसे पहले तो ये समझना होगा कि IT industry चलती कैसी है. IT industry मतलब क्या, अगर कोई भी एक XYZ company है, that company is working on something, उनके पास एक project है. What is that project? That project will be just like this something. किसी का जो client होता है, हर एक you must be knowing, abhi everyone is doing job, whether it is technical or non-technical. So everyone has a client, theek hai, koi technical support mein agar kaam kar raha hai, then his clients is someone who is calling, jo issue report kar raha hai, wo uska client hai. So similarly, jo bhi IT industry ek client ke liye kaam karti hai, Netflix ke liye hum client hai, the end users, to unke liye wo pura infrastructure bana rahe hai, and उनको एक एप्लीकेशन को चलाने के लिए ये चार बिल्डिंग ब्लॉक्स है. कौन से? स्टोरेज, सिक्योरिटी, नेटवर्क एंड सर्वर. इन चारों से मिलके एक पूरा एप्लीकेशन बनेगा. एप्लीकेशन कैन बी एनीथिंग, जोमेटो, स्विगी, इंस्टाग्राम, फेसबुक, एनीथिंग. उन चार चीजों, मतलब कोई भी एप्लीकेशन को अप करने के लिए चार चीजें लगेगी. उसके बाद यू नीड टू अंडरस्टैंड कि क्लाउड की जरूरत क्या है. अगर क्लाउड नहीं था तो क्या इशू था, अगर क्लाउड मतलब व्हाई टू यूज क्लाउड. तो क्लाउड जब नहीं था
तब चीजें ऑन प्रीमाइस थी, मतलब जैसे मैं हमने एक एग्जांपल लिया कि देयर इज वन ऑफ माय फ्रेंड, उसको एक स्टार्ट करना है उसका एक ऑनलाइन शॉप है ना, तो उसको स्टार्ट करने के लिए ये सारी चीजों को उसको सेटअप करना होगा. एंड द बिगेस्ट डिसएडवांटेज ऑफ दिस की लाइक उसको कैपेसिटी प्लानिंग पहले से गेस करना होगा कि मतलब उसको पता नहीं बिजनेस चलेगा कि नहीं चलेगा. स्टिल ही इज स्पेंडिंग 1,30,000 रुपीज. बाद में पता चला कि अरे बिजनेस तो इट डिडंट वर्क, दिस इज अ वेस्टेज ऑफ मनी. एंड हमने और एक एग्जांपल लिया था कि समवन इज अ डेवलपर, अगर उसका फोकस पाइथन पे है, यू शुड फोकस ऑन अ बिजनेस आइडिया इंस्टेड ऑफ फोकसिंग ऑन द नेटवर्किंग एंड अदर थिंग. तो यही क्लाउड हमें प्रोवाइड कर रहा है. क्लाउड हमें हेल्प करता है कि आपकी जो भी रिक्वायरमेंट है आईटी इंडस्ट्री में, वॉट एवर यू वॉन्ट टू क्रिएट, आपको जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर लगेगा, जो भी आपको क्रिएट करना है, यहाँ पे आओ. यू जस्ट नीड टू सिलेक्ट द सर्विस फॉर योर स्पेसिफिक यूज केस. अगर आपको डेटाबेस चाहिए तो आरडीएस सिलेक्ट करो, अगर आपको सर्वर चाहिए तो EC2 सिलेक्ट करो, अगर आपको नेटवर्क क्रिएट करना है तो VPC सिलेक्ट करो. जस्ट क्लिक ऑन इट और 2 मिनट में आपका पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी. आपको बस क्या करना है, आपका जो भी कोड है वो लेके आओ, टाइप इट एंड विद इन 2 मिनट्स योर साइट इज अप. एंड दिस इज ऑल्सो विद अनदर बेनिफिट्स कि आप जब चाहे तब उसको कम ज्यादा कर सकते हो. मतलब ऑनलाइन शॉप के लिए हमने एक वेब एप्लीकेशन अगर खोला है तो कल जाके जैसे ड्यूरिंग फेस्टिवल्स, अगर दिवाली है तो एट दैट टाइम देर विल बी रश ऑफ कस्टमर्स, पीपल विल यूज मोर एंड मोर साइट, ज्यादा यूज होगी. एट दैट टाइम वी कैन स्केल अप द सर्वर्स. दिवाली होने के बाद देर विल बी लेस शॉपिंग ऑन अवर एप्लीकेशन, लेट्स से देन वी कैन अगेन स्केल डाउन द एप्लीकेशन. तो ये सारे फीचर हमें क्लाउड प्रोवाइड करता है. एंड देन वी केम टू द AWS, Amazon वेब सर्विसेस. तो बेसिकली Amazon एक लिस्ट ऑफ सर्विसेस प्रोवाइड करता है दैट वी कैन यूज, दैट वी कैन यूटिलाइज इन अवर एप्लीकेशन. नाउ इसमें बहुत सारी चीजें हैं जैसे कि रीजन्स, अवेबिलिटी जोन्स, ये कैसा है और क्या काम करता है, दैट वी विल सी इन लाइक अपकमिंग लेक्चर्स. कि जो अपने एक्चुअली वी विल डीप डाइव AWS से बेसिकली स्टार्ट करेंगे कि we will launch the applications, we will do the demo, जो चीजें actual company में हो रही है, like जो चीजें actually DevOps या cloud engineer कर रहे हैं वो हम similarly यहाँ पे करके देखेंगे. जो भी कर रहे हैं that we will note it down. मतलब एक properly you should have a confidence कि जैसे कि एक आपने एक server create किया, उसको EC2 को connect किया and then we have utilized it, so you can confidently talk about it कि हमने ये चीजें ऐसे ऐसे की थी. So that we will start working on जब भी अपना actual course start होगा. And parallelly we will also work, our main focus will be on the practical knowledge rather than the theoretical one. So इसलिए whenever I started this lecture we talked about Netflix, we talked about Amazon. The purpose is ki we should understand things in a practical way instead of writing down the things ki what is the AWS, what is the difference between this and that. This should not be the way. We should see the application, understand the concept behind it, note it down, and that will be the real way of learning any cloud technology, or that will be the real way to learn any IT technology. So that's how we will progress with that. The practical approach first, documenting it and getting interview ready and mastering this cloud technology. So yeah, I think this should be the enough for the introduction of AWS and how it is helping us in a day-to-day scenario. Anyone has any doubt? No. Clear hua? Matlab yahan abhi tak ka jo bhi whatever I have said, ek basic. Humne kuch zyada deep nahi gaye because I don't want to overload. Many of you are working. In the non-technical background, yeah, I mean, sabko during engineering, everyone knows the basic thing. But I just wanted to show ki like how IT industry works and the basics of the things before moving actually to the AWS. I just wanted to show how the things were before cloud, what is cloud, and how cloud helps us in IT industry. Yeah.